हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। जय श्री राम, गुड मॉर्निंग। नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। और आप सब कैसे हो। होप आप सब भी अच्छे हो गए। जाके चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, है ना। बाकी आज का भी डेली ब्लॉग है, एंजॉय करते रहो। देखो क्या क्या दिखाता हूँ मैं खाने पीने में। और आज घर में मैरिज एनिवर्सरी भी है, तो वो भी सेलिब्रेट कर रहे हैं, है ना। चलो आप ब्लॉग को एंजॉय करते रहो। गाइस बाहर आ चुके हैं। ओ भाई, बिस्तर तो अभी उठा ही नहीं। चलो इसे जल्दी से सही करते हैं। हो गया सही। अभी तक खराब था, अब कर दिया सही। गाइस चलो बाहर चलते हैं, आपको दर्शन कराता हूँ गोपाल जी के पहले। गाइस गोपाल जी के दर्शन कर लो, राधे राधे। गणेश जी भगवान के भी कर लो। चलो आपको बाहर दिखाता हूँ, बाहर कैसा मौसम हो रहा है। भाई साहब गजब, एक नंबर मौसम हो रहा है बाहर का। सूरज भगवान भी अभी निकले नहीं है, तब आपको बाद में कराऊंगा दर्शन, है ना। बाकी अभी नीचे दाना भी डाल के आना है, उधर चिड़ियाओं के लिए पानी भी भर के आना है। आप ब्लॉग को एंजॉय करते रहो। चलो कहीं जाऊंगा तो आपको ज़रूर दिखाऊंगा। गाइस ऊपर आ चुका है, मैंने ब्रेकफास्ट करा जाए। और ये बैठा है। कैसे चल रही पढ़ाई। ठीक चल रही है। नाश्ता तो कर ले। कर गाइस पकौड़े रख रखे हैं, अभी हम भी खाएंगे, फिर आपको दिखाता हूँ, है ना। बाकी 10वीं वाले बच्चों 12वीं वाले बच्चों के लिए ऑल द बेस्ट भाई। एग्ज़ाम दो सारे, क्योंकि अप्रैल तक चल रहे हैं सबके एग्ज़ाम। बाकी जो अलग अलग स्ट्रीम के हिसाब से हैं, 10वीं के जल्दी ख़त्म हो रहे हैं। 7 तारीख को 7 मार्च को होली बीच में पड़ रही है। सबके प्लान इस समय बर्बाद हो रखे हैं। ब्रेकफास्ट आ चुका है, चलो खाते हैं, फिर आपसे मिलता हूँ बाद में, है ना। क्योंकि अभी माइंड डाइवर्ट नहीं करना है मुझे। गाइस चल दिए नीचे बाइक और गाड़ी साफ़ करने। ये देखो ये मंगाया एक नया हथियार गाड़ी साफ़ करने के लिए, ब्रश माइक्रोफाइबर वाला। स्क्रैच नहीं पड़ता, वरना डेली कपड़े से साफ़ करते रहो। ये देखो गंदी हो रही है बाइक, वो खड़ी गाड़ी सामने। आपको साफ़ करते दिखाऊंगा। आज बनिया हूँ मजदूर, कार वॉश वाला। इधर कपड़ा इधर ये। चलो साफ़ करते हैं। इसकी पन्नी भी नहीं हटाई, अभी हटा के फिर दिखाता हूँ आपको कैसी सफाई हो रही है। फिर रिव्यू भी दूंगा आपको कि यह कैसा कार्य कर रहा है कि नहीं, है ना। गाइस स्टेप बाय स्टेप करते हैं। पहले बाइक को साफ़ करते हैं। यहाँ पे लगाता हूँ टाइम लैप्स के लिए, जल्दी जल्दी फास्ट फॉरवर्ड। गाइस बाइक साफ़ कर दिया है, तो फास्ट फॉरवर्ड में आप देखना ये हो चुकी है बाइक साफ़। अब है गाड़ी की बारी, तो चलो गाड़ी भी करते हैं, वो भी आपको दिखाता हूँ। तो गाड़ी करते हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा हो रखी है, सूरज भगवान पूरा मेहरबान है आज। चलो अब इसकी बारी। आ जा भाई हथियार। चलो भाई यहाँ से करते हैं। ओ भाई साहब बढ़िया है, धूल मिट्टी तुरंत साफ़ हो रही है इससे। तो बस हल्का सा झाड़ो और ये भाई सब साफ़। चलो अब आपसे साफ़ करके मिलता हूँ बाद में। गाइस बैठ चुके हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, पसीना आ रखे, दिमाग ख़राब। अभी ये गर्मी है तो फिर मार्च जून जुलाई में अप्रैल में क्या पता आएगी, मई में कुछ नहीं पता। देखो मैंने रात पंखा चला दिया। उफ बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, मन कर रहा है कुल्फ़ी मिल जाए ठंडी ठंडी खाने को, पर अभी गला भी ख़राब हो जाएगा। हर चीज़ की टेंशन है। चलो आपसे मिलता हूँ जब खाना खाएंगे, क्योंकि खाने का भी अब समय हो रहा है। चलो खाना आ चुका है, भटूरे छोले रायता, खाते हैं फिर आपसे मिलता हूँ। बाकी तारक मेहता चली गए सामने, फिर मिलूँगा आपसे। मीठा भी आ चुका है, बालूशाही मिल्क केक,
भाई साहब वजन तो बिल्कुल भी कम नहीं होगा। एक तो इतना मीठा भी रसगुल्ले और रखे हैं वो छोटे वाले, भाई साहब गजब। चलो अब मीठा खाते हैं। मैंने दिखा दिया मीठा भी बहुत सारा पड़ा हुआ है, रसगुल्ले भी रखे ही होंगे यहाँ कहीं। चलो आपसे मिलता हूँ खा के। गाइस शाम हो चुकी है, शाम के बजे 6:30, अंधेरा हो चुका है। देखो बाहर मॉल, और बच्चे अभी भी खेल रहे हैं पार्क में। यहाँ पे पूजा भी हो चुकी है, तुलसी जी पे दिया जल गया है। बाकी अंदर आपको आवाज़ आई रही होगी। बाकी शाम का मेरा कुछ खाने का प्लान है नहीं, क्योंकि सुबह खा लिया था छोले। छोलों से पेट में अजीब सा ही हो रखा है, पेट अपसेट हो रखा है। तो 99% चांस है मैं कुछ खाऊंगा ही नहीं, है ना। तो फिर मैं आपको क्या ही वादा करूँगी, मैं आपको शाम को दिखा दूँगा। बाकी छोटे बहन भाई खाएंगे तो उनसे फ़ोटो क्लिक करके लगा दूँगा आपको। बाकी चलो अंदर अभी पूजा हो रही है तो इसलिए अंदर मैं ब्लॉग बना रही ना, क्योंकि बीच में क्या ही डिस्टर्ब करूँ सबको, है ना। चाय वाय पीनी थी, कोई पेट अपसेट के चक्कर में। चलो फिर मिलता हूँ आपसे। गोपाल जी की भी देखो अंदर आ गया था, पूजा हो गई है। ऊपर गणेश जी भगवान की भी पूजा हो गई है, आरती सामने चली रही है। बाकी चलो दिखाता हूँ गाइस। चलो बाहर चलते हैं, थोड़ा सा मूड ऐसे ही हो रखा है। थोड़ा सा कोशिश करूंगा आपको बाइक राइड दिखाने की, है ना। थोड़ा सा बाइक पे घूम के आते हैं, जहाँ पे जा रहा हूँ बाहर आपको दिखा दूंगा, है ना। चलो आप ब्लॉग को एंजॉय करते रहो। गाइस नीचे आ चुके हैं, मास्क लगा लिया है क्योंकि बाहर पॉल्यूशन हो रहा होगा, जैकेट भी डाल लिया। चलो चलते हैं, राउंड लगा के आते हैं बाइक पे। घर पे बैठे बैठे बोर ही हो रहा था। ये बाइक चमचम आ रही है अपनी। बाय द वे इससे रिलेटेड एक रील डाली है। बाहर का कुछ ये रहा मौसम। चलो तो चलते हैं। गाइस बाइक पे आ चुके हैं, चलो अब चलते हैं, है ना। आपको दिखाता हूँ। बाहर आ चुके हैं, बाहर बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो रखा है, बहुत ज़्यादा। मैंने कहा आपको दिखाऊंगा तो बाइक पे चलते हुए। चलो जी एंजॉय करते रहो। बाकी घर वालों को फरमाइश ऑर्डर आया है कि बाहर से सामान लेके आना है, तो वो भी लेके आएंगे। आपको पता नहीं मेरी शक्ल साफ़ आ रही होगी कि नहीं आ रही होगी, तो चलो चलते सामान भी लेके आते हैं बाहर से। ओ भाई साहब गड्ढे, कितने गड्ढे हैं। चलो आपको लोकेशन पे चल के मिलता हूँ मैं, है ना। थोड़ा सा तो दिखाया ही जाए आपको। चलो जी चलो भाई साहब। गाइस आ चुके हैं, यहाँ निकल रही है हमारी जलेबी और अंदर हो रहा है हमारा खाना पैक। खाना क्या, चाइनीज़ आइटम पैक हो रहा है। ये खड़ी थी बाइक अपनी। चलो चलते हैं, फिर दिखाता हूँ आपको लेने के बाद सामान। ऑर्डर प्लेस कर दिया है। पे बन रहा है अपना चाइनीज़ आइटम, वहाँ बन रही है जी जलेबी अपनी। तो चलो एंजॉय करते हैं लेने के बाद सामान आपको, है ना। जलेबी की मेकिंग भी दिखाऊंगा आपको बनते हुए। जलेबी गाइस सोसाइटी में आ चुके हैं। ये रहा जी ऑर्डर पीछे, और ये चल रहा है जी, और ये सोसाइटी सामने। चलो चलते हैं, ऑर्डर तो ले लिया था, बाकी कहीं गया नहीं, यही सामान लेने को जा रखा था खाने पीने का। चलो चलते हैं घर, फिर मिलता हूँ आपसे घर पे पहुँच के। गाइस घर आ गया था, सामान आ चुका है, पर मैं खाऊंगा नहीं क्योंकि पेट सही नहीं है। तो चलो ऊपर दे के आते हैं, उन्हें एंजॉय करने दो। बाकी सबको पता ही है क्या लेके आया हूँ, है ना। चलो चलते हैं, फिर मिलता हूँ आपसे। गाइस रात हो चुकी है, रात के बज रहे हैं 11। गोपाल जी भगवान जी को भी हमने अंदर सुला दिया है। मैं अभी तक जग रहा हूँ क्योंकि नींद ही नहीं आती। चलो आपको बाहर का दिखाता हूँ, बाहर क्या हो रहा है। बाहर गाइस पड़ा है सन्नाटा। कुछ आ रही होंगी आवाज़, इधर बर्थडे पार्टी हो रही है कहीं। इधर भी सन्नाटा है, ये खड़ी गाड़ी सामने। बाकी व्लॉग कैसा लगा वो बताना, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करो। आज का बिल्कुल नॉर्मल बोरिंग ही व्लॉग था, है ना। बाकी यार एंड तक देखा करो, सब लोग सब्सक्राइब करो, शेयर ज़्यादा करो। चलो मिलते हैं जल्दी एक और नए व्लॉग में। गुड नाइट, जय श्री राम।